अस्सलाम वालेकुम। मैं होम्योपैथिक डॉक्टर अब्दुल हक। आज मैं आपको मर्ज काली खांसी, जिसको इंग्लिश में whooping कफ कहते हैं, ये एक किस्म की छूत बीमारी है जिसमें सबसे पहले जुकाम होता है, फिर खांसी शुरू हो जाती है। खांसते हुए मुंह से whoop किसी आवाज़ निकलती है, इसलिए इसको whooping कफ कहते हैं। ये मर्ज ज़्यादातर बच्चों में होता है जिसके सीने और फेफड़े कमज़ोर होते हैं। इस मर्ज का ज़माना सरायत 10 दिन के से 14 दिन तक होता है। इलामात: सबसे पहले नज़ला होता है और बुखार हो जाता है, फिर खांसी शुरू हो जाती है। खांसी की शिद्दत आम तौर पर रात को ज़्यादा होती है। बच्चा खांसते खांसते नीला पड़ जाता है, मुंह सुर्ख हो जाता है, चेहरे की रगें उभर आती हैं, आंखें बाहर निकलने लगती हैं और फिर एकदम अंदर को सांस लेता है। ये हालत 3-4 हफ्ते तक रहती है, लेकिन बाज़ औकात 2-3 महीने तक ये कैफियत रहती है। एहतियात: मरीज को अलहदा हवादार कमरे में रखना चाहिए। बुखार उतर जाने के बाद मरीज को ताज़ा हवा में ज़्यादा रखना चाहिए। मरीज के इलाज की तरफ फौरन तवज्जो देनी चाहिए और उसमें किसी किस्म की गफलत नहीं करनी चाहिए। लिहाजा आप इस मर्ज का इलाज होम्योपैथिक अद्वियात से करवा सकते हैं। इसके लिए आप मेरे व्हाट्सएप नंबर पर ऑनलाइन रब्ता कर सकते हैं। कीप वॉचिंग माई चैनल एंड सब्सक्राइब। स्टे हेल्दी। अल्लाह।